गाइस, वी आर बाउल आर्मी और आज हम लोग करने जा रहा है फार्ट प्रैंक, यानी कि शुद्ध भाषा में बोलते हैं पाद। देख लीजिए, इसे बोलते हैं पाद। और अबे ऑफ करना बे। और हमारा जो पहले वाला वीडियो था स्नेक प्रैंक, उसमें बहुत अच्छा रिस्पॉन्स आया था, इसलिए हम लोग दिल से शुक्रिया कहते हैं हमारे बाउल आर्मी फैमिली को। और ऐसे हम लोगों को सपोर्ट करते रहो ताकि हम आगे और भी नए नए कंटेंट ले आ सके। কথা আছে অনেকদিন পর দেখা তো। তোর নাম কি? ননি। তোর হাতটা দেখি। ভাই একটু শোনো না, মস্ত কথা আছে। তোমার বাড়িটা কোথায়? মোনারপুরে। তোর নামটা কি? হ্যাঁ, মামুন। মামুন ভালো না তো। বলছি তোমার হাতটা একটু দেবে, এটা কাজ। এবার আমি ট্রাই করবো তোমার হাতটা দেখে। আপনি পারতে পারেন? পারতে পারেন। হয় না কিছু? পারছিলাম, দেখছিলাম গ্যাস আছে। গ্যাস পেয়েছো দাদা? ও দাদা, गजब बेइज्जती है। আদা কত করে? আদা আর কি বলবো, খালি গ্যাস হয়ে গেছে। हाँ? नहीं, हमारा थोड़ा गुड़गुड़ है पेट में। शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया मुन्ना। रुक जा रुक जा। দাও না। স্টেশন কোন দিকে? স্টেশন সোজা। क्या बड़ा हरामी हो बेटा। क्या अंकल, आगे कोई स्टेशन है डानकुनी का? स्टेशन कहाँ पर पड़ेगा? वही तो सामने स्टेशन पे ही दिख रहा बड़ा हरामी हो बेटा। Look at this dude. ये क्या हुआ, कैसे हुआ?